रमज़ान स्पेशल कटोरी चाट है। मैदे की मैंने रोटी बनाई है। जिस तरह मैंने कचौरी की बनाई थी, भेलपूरी की बनाई थी, इसी तरह सेम रेसिपी है। इसकी मैंने रोटी बना ली है और अब जो है वो ये मेरे पास कटोरी है स्टील की। आपके पास भी कोई कटोरी हो स्टील की तो इसी तरह लीजिएगा। इसको मैंने इस तरह से चिपका लेना है। इसको मैंने इस तरह से चिपका लेना है। और ये जो एक्स्ट्रा है हमारे पास, ये जो एक्स्ट्रा है इसको हम निकाल देंगे। इस तरह से हमने चिपका दिया। ये कटोरी हमारी बन जाएगी। जो एक्स्ट्रा है वो आप निकाल दें। ये एक्स्ट्रा है हमारा। ऑयल मेरा गरम हो रहा है। ज़्यादा तेज़ ऑयल भी नहीं चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं चाहिए, हमें नॉर्मल होना चाहिए ऑयल गरम आपका। ये देखें, ये इस तरह से कटोरी बन जाएगी। अब मैं इसको ऐसे के ऐसे ऑयल में डाल दूँगी। ये देखें, ये मेरी कटोरी बन गई है। ये देखें इस तरह से, बहुत खस्ता है। अब ये मैंने छोले बॉईल कर लिए थे और इसमें मैंने चाट मसाला डाला है, नमक डाला है, ज़ीरा डाला है और थोड़ा सा पुदीना डाला है। अब मैं ये सबसे पहले इसमें डालूँगी। मैंने छोले डाल दिए। अब मैं इसमें ये इमली का पानी डालूंगी। खट्टी इमली है ये। इसके बाद मैं ये दही डालूंगी। ये मीठी इमली है, ये डालूंगी। आप जो डालना चाहते हैं वो डाल सकती हैं। अनियन है ये मेरे पास चॉप, ये डालूंगी मैं। टमाटो है चॉप किए हुए, ये डालूंगी। हरा धनिया है गार्निश के तौर पे, ये डाला मैंने। थोड़ी सी
दही और डालूंगी मैं। ज़्यादा हमने चटनियाँ नहीं डालनी है, ज़्यादा डालेंगे तो ये नीचे से सॉफ्ट होके नीचे से टूट जाएंगी। और ये मेरी कटोरी चाट मेरी ये तैयार है। बहुत मज़े की है, रमज़ान स्पेशल कटोरी चाट है ये। आप ज़रूर बनाइएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और आने वाली वीडियो के लिए अल्लाह हाफ़िज़।